आप कहाँ रहते हो? मैं टेंशन में रहता हूँ। मेरा मतलब है आप कहाँ होते हो? मैं सदमे में होता हूँ। आप करते क्या हो? मैं लड़ाई करता हूँ। मेरा मतलब है आप काम क्या करते हो? मैं बेड़े का काम करता हूँ। पेड़े का क्या करते हो आप? मैं बेड़ा गर्क करता हूँ।